ओहो, सारी रंग बिरंगी बोतल्स पानी में। वाह, देखो, ग्रीन, ब्लू, पिंक, सारे कलर की बोतल्स। रेड बोतल भी है। वाह, सारी बोतल्स पानी के अंदर डूब रही हैं। चलो एक काम करते हैं, इन बोतल्स को निकालने का बंदोबस्त करते हैं। चलो देखो कैसे ये बोतल्स को बाहर निकाल सकते हैं। ओह देखो, यहाँ पे काफ़ी डंपर्स पड़े हैं अलग अलग। वाह, चलो इन डंपर वाले भैया को बोलते हैं, रैंप से डंपर को ऊपर लेके जाओ और उन बोतल्स को एक एक करके नीचे लेके आओ। चलो दोस्तों, बड़ा मज़ा आने वाला है इस वीडियो में। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करो। जल्दी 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 सब्सक्राइब करो। ये चला हमारा पहला डंपर बोतल को लाने। वाह नाइस, कितना प्यारा लग रहा है। चलो चलो भैया, डंपर को ऊपर चढ़ाओ। हो गया डंपर। वाह हो, ध्यान से डंपर पानी में ना गिर जाए। चलो डंपर को यहाँ पे सेट कर दो अच्छे से। हो गया। चलो बोतल निकालते हैं। सबसे पहले कौन सी बोतल? ग्रीन वाली। वाह, ये ग्रीन वाली बोतल को डंपर में लोड कर दी। वेरी नाइस। चलो डंपर को नीचे भेजने के लिए तैयार करते हैं। ओह, एक यहाँ पे बॉल्स भी बड़ी है। चलो एक काम करते हैं, डंपर ऊपर से आएगा, सामने हम बॉल रखते हैं, बॉल को मारेगा टक्कर, आएगा बड़ा मज़ा। वाह वेरी नाइस। देखो ऑरेंज बॉल रख दी है, डंपर बॉल बोतल को ऊपर से लेके आ रहा है, सीधा टक्कर मारेगा बड़ी बॉल को, बड़ा मज़ा आएगा। ये देखो, रेडी है डंपर। 1 2 3, चलो चलो डंपर जाओ, गो। ओहो हो, देखा बॉल को कैसे टक्कर मारी डंपर ने। चलो इस खराब रास्ते से बाहर निकलो डंपर, बोतल को आगे लेके जाओ। वाह वेरी नाइस, मज़ा आ गया। चलो दूसरा डंपर, आप चलो डंपर वाले भैया, इसको भी आप भी ऊपर लेके जाओ डंपर को, वहाँ से बोतल लेके आएंगे। कितना प्यारा डंपर है। वाह वेरी नाइस। ओहो, रैंप के ऊपर चढ़ गया, ध्यान से पानी के अंदर ना गिर जाए। चलो चलो चलो, देखते हैं अब कौन सी बोतल निकालते हैं। रेड वाली। वाह, ये रेड वाली बोतल डंपर में रख दी, शाबाश। चलो डंपर वाले भैया नीचे जाओ जल्दी। ओह, इस बार ये येलो बॉल, येलो बड़ी बॉल को आगे रख दिया है, डंपर सीधा जाएगा, येलो बॉल को टक्कर मारेगा। सही लगाओ येलो बॉल को, इधर उधर क्यों जा रही है येलो बॉल। चलो भैया, बॉल तैयार है, सीधा बॉल बोतल को नीचे लाना, बॉल को टक्कर लगाना। चलो 1 2 3 गो। ओहो हो, देखा डंपर ने बड़ी बॉल को उड़ा दिया। वेरी नाइस। चलो ये दूसरी बोतल भी तैयार है। वाह, नेक्स्ट वाला डंपर किधर है? ब्लू और रेड वाला डंपर। चलो आ जाओ भैया, आ जाओ, मिट्टी से रोड पे लेके आओ डंपर को, और रोड से फिर रैंप के ऊपर लेके जाओ। चलो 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 चलो, शाबाश। वाह वेरी नाइस। डंपर को सेट करो, पानी में ना गिर जाए कहीं, ध्यान से। ओ ओ ओ, लगता है ये पानी में गिरेगा। ओह नहीं, हो गया, सेट हो गया। चलो बोतल को निकालते हैं। वाह, पिंक वाली बोतल मस्त लग रही है, इसको डंपर के अंदर लोड करते हैं। कर दिया, डंपर के अंदर बोतल लोड कर चुके हैं। अब बॉल को जमाते हैं वापस, येलो वाली बॉल। ओहो, येलो बॉल को सेट कर दिया कोने में, डंपर तैयार है। चलो भैया, बॉल को उड़ा देना नीचे जाके। 1 2 3, गो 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 गो। हो यो नो, ये क्या, डंपर गिर गया, बोतल भी गिर गई। डंपर को उठाओ, जल्दी उठाओ, बोतल को इस खराब रास्ते से बाहर निकालो। ओहो देखो कितने प्यारे लग रहे हैं, तीनों डंपर बोतल्स को लेके आगे बाहर निकालो इनको। अब चलो बाहर निकालो इन सब बोतल्स को। डंपर को फिर से खाली कर दिया। चलो अब इन डंपर को वापस भेजेंगे एक एक करके, और दूसरी बोतल्स को भी बाहर निकाल के लाएंगे। वाह वेरी नाइस। ये डंपर आ गया है हमारा यहाँ पे वापस से दूसरी बोतल को लोड करने। ये ब्लू वाली बोतल को लोड कर दिया है हमने, शाबाश। चलो चलो चलो, बॉल को लगाओ, बड़ी बॉल को। वाह, येलो वाली बॉल को फिर से हमने रैंप के नीचे रख दिया।
जाओ डंपर भैया, बोतल को नीचे ले जाओ और बॉल को उड़ा दो। ये गया हमारा डंपर, वो बॉल को उड़ा दिया। वेरी नाइस, मज़ा आ गया। दोस्तों वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को भी सब्सक्राइब करो। जल्दी करो, जल्दी करो। ये हमारा दूसरा डंपर भी आ गया फिर से बोतल को लेने। ध्यान से भैया, डंपर को पानी में मत गिरा देना। चलो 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 चलो, ये देखो ग्रीन वाली बोतल, वाह वेरी नाइस। चलो ये भी लोड हो गई फटाक से। जल्दी से अब दूसरी ऑरेंज वाली बॉल को लाते हैं। इस बार येलो बॉल से बहुत एक्सीडेंट हो गया, इस बार ऑरेंज बॉल को रखेंगे। डंपर वाले भैया ऑरेंज बॉल को उड़ा देना, बड़ा मज़ा आएगा। चलो चलो चलो, सेट है डंपर नीचे जाने के लिए रैंप से। 1 2 3 गो। ओहो बच गया डंपर, अभी तो पलटी खा जाता। चलो खराब रास्ते से निकालो डंपर को बाहर। वेरी नाइस। इस खाली वाले डंपर को लेके चलते हैं, इसको भी रैंप से ऊपर चढ़ाएंगे। चलो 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 चलो, वाह कितना प्यारा डंपर है। डंपर को साइड करो। ओ पानी में नहीं गिर जाए, देखना संभाल के। वाह चलो नेक्स्ट बोतल निकालते हैं। ये रही बोतल ब्लू वाली, डंपर में लोड कर दी हमने। बॉल को लगाओ आगे टक्कर के लिए। बॉल भी सेट है। चलो सब कुछ सेट है तो डंपर वाले भैया जाओ और उड़ा दो बॉल को। 1 2 3 गो। मज़ा आ गया। चलो खराब रास्ते से निकालो बोतल को आगे। तीनों डंपर लोड हो गए। चलो बोतल खाली करो। यहाँ पे ब्लू, ग्रीन और ब्लू, सारी बोतल खाली हो गई। चलो डंपर वाले भैया वापस लेके जाओ रैंप के ऊपर। बड़ा मज़ा आ रहा है दोस्तों। वीडियो को लाइक करो, जल्दी जल्दी लाइक करो। ये रैंप पे आ गया, संभाल के पानी में ना गिर जाए। ओ लगता है कुछ दिक्कत आ रही है। इस डंपर को यहाँ सेट करने में। हो गया। ये पिंक वाली बोतल को लोड करते हैं। संभाल के, हो गई लोड। चलो बॉल को लगाओ। बॉल भी तैयार है, सेट है। चलो डंपर वाले भैया जाओ, बोतल को नीचे ले जाओ और बॉल को उड़ा दो। ये गया डंपर हमारा बॉल को उड़ाने। हो वेरी नाइस, मज़ा आ गया दोस्तों। चलो शाबाश शाबाश शाबाश। इस खराब रास्ते से डंपर को बाहर निकालते हैं। ये वाले दूसरा डंपर को ऊपर भेजते हैं। चलो चलो चलो, रैंप के ऊपर लेके जाओ। शाबाश शाबाश, वाह आराम से। देख के। चलो डंपर सेट हो गया। ये हमारी लास्ट रेड वाली बोतल, वाह। चलो रेड बोतल को लोड कर दिया। नीचे बॉल सेट करते हैं। ऑलरेडी सेट है। चलो जाओ डंपर भैया जाओ, इसको उड़ा दो। 1 2 3 गो। ओ नो, ये क्या डंपर पलट गया। नो डंपर पलट गया। ओके कोई बात नहीं। इस बॉल को यहाँ पानी में क्यों छोड़ते हैं, इसको भी जाने देते हैं रैंप पे। चलो जाओ बॉल जाओ, गो। दोस्तों वीडियो को लाइक करो, शेयर करो।